ये रहा अपना लॉन्ग पंजाब। अबे दिखाई नहीं पड़ रहा यार। सफेद कपड़ा ऐसा मत करो मेरी जान। अच्छा हाईवे चलो, हाईवे में। तो गाइस अपने भाई लोग आए हैं यहाँ पे रात में भाई, और ये पीछे अपनी इंदिरा नहर। हाँ दुर्गेश भाई कुछ बोलना चाहोगे? कुछ बोलने का मन नहीं कर रहा। भाई बोल रहा है कुछ बोलने का मन ही नहीं कर रहा भाई का। गाइस अपना भाई बोल रहा है अगर इस वाले ब्लॉग पे अगर 10 के व्यूज चले गए तो भाई बोल रहा है इसमें एलॉय व्हील डलवाएगा और भाई अपनी स्प्लेंडर में भी डलवाएगा। और ये अपना साहिल भाई गाइस यो हनी सिंह भाई की इलेक्ट्रा आप लोग देख ही सकते हो गाइस। बाकी इसमें एलॉय व्हील देख सकते हो गाइस, इसमें पड़े हुए पहले से ही। और अपना दुर्गेश भाई बोल रहा है अगर इस वाले ब्लॉग पे 10 के व्यूज आते हैं तो अपनी इसमें एलॉय पक्का है, पक्का। हाँ गाइस तो भाई अगर इसमें आप लोग मतलब एलॉय व्हील्स देखना चाहते हो तो भाई फटाफट से 10 के व्यूज़ पूरा करो। और इस स्प्लेंडर में भाई एलॉय व्हील हम लोग डलवाएंगे, तो भाई सब्सक्राइब करके रखना। बाकी चलते हैं भाई, कहाँ चलना है के लिए बस इतना ही गाइस के साथ अगली वीडियो में। हाँ गाइस तब तक लिए जय हिंद, जय भारत। जय भारत। वो जो वीडियो जस्ट भेजे ना कि नहीं। हाँ चलिए हाईवे वही मैंने जोड़ के चिपका दियो। और गाइस भाई का दिल टूटा है पर ऊपर नीचे का। अच्छा हाँ बस हर्षित भाई वो कार्ड काहे का है? अबे वो हर्ष की यहाँ यार दावत है। तो भाई जितने भी लोग व्लॉग देख रहे हो तो भाई हर्ष भाई के घर पे दावत है, तो सभी लोग आना गाइस। कहीं मेरा दावत बिल्कुल गाइस आना, आप लोग एड्रेस वैड्रेस देख सकते हो। अगर आना तो भाई फ़ोन कर देना, मैं नंबर दे दूँगा अपना। चलिए गाइस चलते हैं। कहाँ पे चलना है भाई? अभी हम लोग आ चुके हैं भाई हाईवे पे अपने किसान पर। तो ये अपना साहिल भाई, यो भाई अपना हर्षित भाई गाइस, दुर्गेश भाई यो गाइस। हाँ दुर्गेश भाई और कुछ बोलना चाहेंगे आज? ना हर्ष भाई का बर्थडे था, पार्टी वार्टी? वो भाग गया साला, कंजूस होगा। अरे भाई बिना पार्टी दिए गायब हो गया। गाइस भाई बोल रहा है बिना पार्टी दिए गायब हो गया। चाबी लगा बे, चाबी कहाँ है? ला बे हर्ष। चाबी ऑन नहीं छोड़ा। गाइस ये अपना सुखा डॉन भाई चलाने जा रहा है बुलेट। ऊपर का ना। हे प्रभु, हे प्रभु। नीचे। ओके भाई हम लोग चलते हैं फिर। एंड ये गाइस भाई अपना गया। अरे ये भाई अपने साहिल भाई की जो कि अभी स्टार्ट करने में लगे हुए हैं। ओ भाई फाइनली स्टार्ट हो गई भाई। अरे बाइक ले गाइस 1 लाइक कर देना। फाइनली भाई से स्टार्ट हो चुकी है। और ये भाई भी गया अपनी गाड़ी लेके। चलो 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 चलो। तो गाइस चलते भाई। दुर्गेश भाई अपनी मॉडिफाइड स्प्लेंडर एंड भाई अपना बुलेट से। जो भी सोची छोरे ने वो पूरी सारी होवेगी, जिस चीज में निगाह पड़ेगी वो चीज मारी होवेगी, मन में आने का। And guys अरे पटाखा फाट फाट भाई। अब यार न्यूट्रल बना दो बच्चे स्टार्टिंग में भाई बना। गाली दे रहे हो लोग।
ये गाइस रात में मस्ती करने के बाद भाई लोग एक बार साहिल भाई सभी लोग लाइक करें और सब्सक्राइब करें भाई के। हाँ गाइस ये भाई की जेसीबी आ चुकी है गाइस। चलिए गाइस चलते हैं भाई की जेसीबी लेके और चलते हैं अपनी खदान पे। गाइस फाइनली अभी थोड़ा एक वीडियो की शूटिंग करने जा रहे हैं भाई, रील्स इंस्टा के लिए भाई रील्स एक शूट करने जा रहे हैं। ये अपनी दोनों बुलेट आ चुकी हैं भाई। भाई आप लोग को वो बात याद है ना, अगर 10 की व्यूज चलेगा तो भाई अपना इसमें एलॉय व्हील डलवाएगा दुर्गेश भाई अपना। काट होता काट। ये दुर्गेश। तो हम लोग जा रहे हैं घर। तो भाई फाइनली अभी सारी रील शूट हो चुकी हैं गाइस। बुलेट का साउंड आप लोग भी सुन चुके हो। तो चलते भाई फटाफट से एंड करते हैं अपने व्लॉग को। और अगर आप लोग को व्लॉग अच्छा लगा हो तो गाइस एक सब्सक्राइब, एक लाइक और वीडियो को शेयर कर देना गाइस। ये अपने भाई लोग मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। हाँ गाइस मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। चलिए गाइस। बाय बाय गाइस।